सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। तो मिनी ब्लॉग आज सुबह के 8 बजे से स्टार्ट हो रहा है और बाहर देख रहे हो कि मौसम कितना ख़राब हो रखा है। बादल लगे हुए थे आज और रेडी होके मैं चली गई थी कॉलेज को। अभी आधी रास्ते में ही हूँ खैर मैं। और फिर उसके बाद कॉलेज में पहुँच गई थी और कॉलेज पहुँच के आज देखा तो प्रोग्राम था कॉलेज में। तो प्रोग्राम थोड़ा देर देखा, उसके बाद मैं आ गई थी घर को। और देखो यहाँ से लोकेशन कितना अच्छा लग रहा है। और उसके बाद घर आके देखो कैसी हालत हो गई थी, पैदल आ रही थी यार। फिर उसके बाद घर आके फिर मैंने घास काटा, क्योंकि अपना काम तो करना ही है भाई। फिर घास भी हो गया था मेरा, फिर घास ला गई मैं। फिर मैं ले गई थी घास को सर में रख के, क्योंकि टाइम भी जा रहा था ना तो इसलिए। और देखो यहाँ का सनसेट इतना अच्छा हो रहा है ना, देखो कितना सीन कितना अच्छा दिख रहा है यहाँ से। उसके बाद खाना खाने के बाद मैं आ गई थी अंदर। मैंने सोचा आप ब्लॉग को एंड करते हैं। ओके गाइस, बाय।